ये क्या चीज है जो हमारे सैलेड, सूप, सॉसेज, ग्रेवीज और कभी कभी जूसेस में भी अवेलेबल है। ये है टोमेटो या टमाटर। लेकिन इस टोमेटो का सुपर हीरो कौन है जो इसे इतनी सुपर पावर्स देता है? नंबर 1, ये हमारे सेल्स और बॉडी के ऑर्गन्स को प्रोटेक्ट करता है, स्किन को अल्ट्रावायलेट रेज के नुकसान से बचाता है, फ्री रेडिकल्स के कारण होने वाले बोन कैंसर, लंग कैंसर और प्रोस्टेट कैंसर से लड़ता है, एंड लास्ट, ये हेल्दी बोन्स और हेल्दी आईज के लिए भी जरूरी है। अपनी सुपर पावर से हार्ट को बैड कोलेस्ट्रॉल से बचाता है और ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखता है। इस सुपर हीरो का नाम है लाइकोपीन और ये टोमेटो में होता है सबसे ज्यादा। पर इसका एक सीक्रेट है, लाइकोपीन की 100% पावर बॉडी में तभी एक्टिवेट होगी जब टोमेटो को पकाकर खाया जाए। आई एम डॉक्टर अनुपम शर्मा एंड फॉलो मी टू अंडरस्टैंड योर हेल्थ एंड बॉडी लाइक नेवर बिफोर।